हाय फ्रेंड, आज की इस नई वीडियो में आपका स्वागत है। आज हमारे पास है गाड़ी VW की पोलो GTR पेट्रोल टर्बो इंजन, आप देख सकते हो। तो इसमें गाड़ी का कस्टमर का कंप्लेन है, अभी देखते हैं। ये देख सकते हो, एक बार स्टार्ट करके दिखाता हूँ। पोलो पेट्रोल GTR टर्बो इंजन। कस्टमर का कंप्लेन है कि इसके डैशबोर्ड से आवाज़ आती है, चाबी बंद कर देंगे तो भी आवाज़ आती है। तो इसमें आवाज़ आ रहा है, कस्टमर का कंप्लेन है डैशबोर्ड के अंदर से। तो हम लोग देखते हैं इसका किस चीज़ का आवाज़ है। गाड़ी को मैं पहले बंद कर देता हूँ सबसे पहले। तो आपको आवाज़ दिखाता हूँ मैं। राइट साइड से स्टीयरिंग के नीचे से आ रहा है आवाज़, यहाँ पे देख सकते हो। वीडियो में शायद से नहीं सुनाई दे, लेकिन मुझे सुनाई दे रही है। आपको कोशिश करता हूँ सुनाने की। ये देख सकते हो, सी सी का आवाज़ आ रहा है, राइट साइड से ही आ रहा है। तो मैं एक बार इसका BCM है, ये BCM है इसका। तो इसका मैं सॉकेट निकाल के देखता हूँ आवाज़ बंद होता है क्या। तो आप देख सकते हो, मैंने इसका सॉकेट लूज किया जैसे ही, वैसे ही इसका आवाज़ बंद हो गया। वापस लगाता हूँ, आप देख सकते हो फिर से चालू हो गया आवाज़ आना। क्या देख सकते हो, फिर से निकालता हूँ एक बार। ये देख सकते हो, वापस बंद हो गया। लेकिन हमारा लाइट वगैरह सब चालू है, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें। इस देख सकते हैं इंडिकेटर, चाबी ऑन करता हूँ, इंडिकेटर भी चल रहा है और AC भी ऑन हो रहा है। BCM के अंदर प्रॉब्लम रहेगा तो AC वगैरह कुछ तो बंद होना चाहिए, लेकिन सब चालू है। ये आप देख सकते हैं, AC ऑन किया मैंने, AC भी चालू है। वाइपर भी चेक करता हूँ, क्योंकि वाइपर भी BCM से कनेक्ट रहता है। देख सकते हो, वाइपर भी चल रहा है, सब चालू है तो भी आवाज़ आ रहा है। मतलब उसके अंदर कुछ तो प्रॉब्लम है, उसके अंदर नॉर्मली कुछ तो प्रॉब्लम है। तो हम लोग चेक करते देख सकते हैं, इंडिकेटर भी चल रहा है। हैजर्ड चेक करता हूँ, ये भी चल रहा है। पावर विंडो भी चल रहा है, देख सकते हो आप। लेफ्ट साइड का भी गाड़ी उतारता हूँ बंद, लेकिन आवाज़ आ ही रहा है। अभी दिखाता हूँ आपको, देख सकते हो आवाज़ आ ही रहा है इसका। तो इसको मैं बाहर निकालता हूँ, इसके अंदर क्या प्रॉब्लम है देखते हैं अपन, और प्रॉब्लम को क्लियर करते हैं। मैं BCM बाहर निकाल लेता हूँ, सॉकेट निकाल के। क्या किधर था, सॉकेट में अटक रहा था। देख सकते हैं इसका BCM है, BCM मैंने निकाल लिया और आवाज़ बंद हो गया। देखो, तो इसको एक बार मैं छुट्टा करके देखता हूँ इसके अंदर क्या प्रॉब्लम है, बनेगा या फिर एक्सचेंज करना पड़ेगा। खोलने के बाद ही मालूम पड़ेगा। इसका BCM है, इसमें कुछ प्रॉब्लम मिला नहीं है। तो हम लोग एक बार दूसरा BCM डाल के देखते हैं। ये देखो, दूसरा BCM है, ये हमारा गाड़ी का है। अरे दूसरा है, ये लगा के देखते हैं एक बार। तो यहाँ पे देख सकते हो, मैं दूसरा BCM लेके आया हूँ। ये हमारा गाड़ी का है, पुराना वाला, और मैं दूसरा लेके आया हूँ सेकेंड हैंड, मार्केट से मंगाया हूँ। तो हम लोग डाल के देखते हैं एक बार इसका प्रॉब्लम सॉल्व होता है कि नहीं। यहाँ पे इसका लोकेशन है, यहाँ पे इसको प्रेस कर दिया है। यहाँ पे देख सकते हो
मैंने BCM लगा दिया और हमारा आवाज़ भी बंद हो गया है। इसका मतलब था कि BCM का ही प्रॉब्लम था अंदर से। ये मैंने दूसरा BCM लगाया है और हमारा आवाज़ बंद हो गया है। देख सकते हो आप, यहाँ पे देख सकते हो। लाइट वगैरह भी हमारा सब चालू है, वाइपर वगैरह भी सब चल रहे हैं। फाइनली हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हो गया है। ये BCM का ही प्रॉब्लम था, ये गाड़ी का जूना वाला BCM है, देख सकते हो आप। ये देख सकते हो, गाड़ी का जूना BCM है। अभी मैंने दूसरा BCM लगाया हुआ है गाड़ी में अंदर, यहाँ पे देख सकते हो। ये देखो, और हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। तो गाइस, हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। थैंक यू, धन्यवाद।